अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें भैया, दो हैं इसमें, एक मादा है, नर है। नर जो है ना वो दोगला है, मादा जो है वो जो चुरंगी नहीं होती चिंगा, उसकी मादा है। ये दो मैंने पकड़े हुए हैं, इसमें छोड़े हुए हैं। देखते हैं कि बच्चे अंडे को कुछ होता ही नहीं होता। शाबाश। एक नया पिंजरा बनाया है रात, ये देखें। अभी सोच रहा हूँ इसमें कौन सा बटेर डालूं। फिर तंग पिंजरे वाला होगा तो ये इसमें उसको हवल कर देंगे। दस बटेर हैं, 10 सब नए हैं, लड़ाई वाले रखे हुए हैं सब। उनको बोली बोल रहे हैं, जो पुराने थे सब ख़त्म कर दिए। पुराने सिर्फ एक दो पड़ा है, बस 2 पड़े, बाकी सब जो लड़ाई वाले हैं वही पड़े हुए हैं। एक पिंजरा ये बनाया पहले, उसके साथ में दूसरा ये सेम उसका सेम ये बनाया है। ये भी हम खुद बनाते हैं। ये देखें, ये भी बनाया है। ये भी बनाया है। और ये रात बनाया है। ये देखें, ये जितना बटेर होते ना, उससे जितना भी बड़ा बटेर हो ये इसमें आसानी से बोल रखते, आसानी से रह सकता है। शाबाश। अकबर भाई जल्द बटेर जो है ना ख़त्म कर दे मैंने। अभी मुझे शौक़ था, कब का सोच रहा था कि एक बार सब जो रखने हैं ना बटेर,
वो जो धीमी धीमी आवाज़ वाले हैं, जो ऐसा बोलने वाले, ये जैसे सब बोल रहे हैं, इनका मुझे शौक़ था। मैंने बहुत रखे हैं, जल्दबाज भी बहुत रखे हैं। अभी मुझे शौक़ था, मैं अभी भी शिकार खेल रहा हूँ। कोई भी ऐसा आ जाए तो उसे पकड़ के रखता हूँ। क्यों, अगर हम जंगल में जाते हैं ना, जिस जगह पे जल्दबाज खड़ा होता है उसी जगह पे कोई बटेर नहीं होता, वो खुद अकेला ही रहता है। अगर जिस जगह पे ऐसी बोली वाला खड़ा होता है जिसे हम सबसे ज़्यादा तवज्जो नहीं देते, उसी के साथ बटेर होते हैं। अगर एक खड़ा होगा उसके साथ 20 बटेर आए होंगे। ये बोलने में ऐसे होते हैं। ये तो सिर्फ रखे हैं मैंने, चलो 10-12 बटेरे हैं, इनकी भराई करेंगे अभी इंशाल्लाह। बारिशें हो रही हैं, ये थोड़ा अल्लाह की रहमतें हो रही हैं, कुछ मतलब साफ़ हो जाएगा इंशाल्लाह। फिर शिकार के लिए 1-2 दिन जाएंगे, इनको भरेंगे और अपने शिकार शिकार खेलने के लिए रखे हुए हैं। चलो भराई करेंगे इस आवाज़ को। ये एक बटेरा भी जहाँ भी खड़ा होगा ऐसी आवाज़ वाला, उसी जगह पे ही बटेरे होंगे। वो जल्दबाज भी इसके ऊपर आगे गिरता है। मैंने ये सोच करके रखा हुआ है, बाकी जल्दबाज छोड़ दिया है। ये देखो, ये लड़ाई वाला बटेर है। मुझे इसका 30,000 देते थे अभी, मगर जालिम लोग बहुत रहते हैं। एक दिन एक दोस्त को दिखाया, मैं काम में चला गया, कुछ काम था, मेहमान आए हुए थे। उसने पता नहीं क्या किया इसके साथ। जब मैं आया तो ऐसे आंखें बंद करके खड़ा हुआ था। इसे 7 मिनट लड़ाया है, 7 मिनट में अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे कुछ नहीं हुआ। वो भी, ये तो नया था, और दूसरा जो था मेरे घर में 1-2 साल का था, खानी था। इसका रंग ये है। चलो ठीक है भैया, अल्लाह हाफिज़। अभी मैं इनको दाना डालता हूँ, सुबह के पड़े हैं मस्कीन। शाबाश।